पीछे से वो खींचना है ये 4500 का डिस्प्ले है। नहीं काट लेंगे। ये ना हाँ। खींचना है घुमा दो और बैक पैनल नहीं पड़ना है क्या? नीचे से भी दोनों चल जाएगा बैक पैनल। ऊपर जाओ निकल कलर चेंज हो जाएगा। बाहर को नहीं लगा बात कर रही है। मतलब है निकाल दीजिए बाहर। आराम से निकालो किनारे से ये निकाल अरे दीजिए। वो ये आगे से भी दिखा दीजिए, पीछे से भी दिखा दीजिए।